हेलो बच्चों। देखिए बच्चों, आज एक हिंदी कविता पढ़ने जा रहे हैं। यह कक्षा 3 की एक हिंदी कविता है। कविता है एक आनंदमयी कविता। कविता का नाम है बया हमारी चिड़िया रानी। चिड़िया रानी की कहानी है ये। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर पानी लाती। इसमें हमारी जो चिड़िया रानी होती है वह बाहर पेड़ों से तिनके लाकर एक महल बनाती है। महल यानी कि घोंसला बनाती है और उसे पेड़ की एक ऊंची डाली पर लटका देती है। खेतों से फिर दाना लाती, वह खेतों से अपने खाने का दाना लाती है और नदियों से भर लाती पानी, और नदियों से पानी लाती है। तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। तुझको हम दूर नहीं जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, और दानों से तुम्हारा आंगन भर देंगे। तुम्हें बहुत सारा खाना देंगे और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी, और एक छोटे से मटके में मीठा मीठा ठंडा पानी भरकर तुम्हारे लिए रख देंगे। फिर अंडे सेगी तू जब, निकलेंगे नन्हे बच्चे तब, हम आकर बारी बारी से कर लेंगे उनकी निगरानी। जब तू अंडे देगी उनसे छोटे छोटे नन्हे नन्हे चिड़िया के बच्चे निकलेंगे। हम आकर बारी बारी से, और हम बार बार आकर उनकी निगरानी करेंगे, उनकी देखभाल करेंगे। फिर जब उनके पर निकलेंगे, उड़ जाएंगे, बया बनेंगे, हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। और जब भी उनके पर निकलेंगे यानी कि पंख निकलेंगे, जब वे उड़ना सीखेंगी, उड़ जाएंगे, बया बनेंगे, और तुम्हारी तरह बया चिड़िया रानी बनेगी, जैसे हमारी बया हमारी चिड़िया रानी। वह भी छोटे बच्चे बया बन जाएंगे यानी कि बड़े हो जाएंगे। हम तब तेरे पास रहेंगे, हम तब भी तेरे पास ही रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। तू रोना मत, क्योंकि हम सब तुम्हारे साथ ही हैं। यह कविता महादेवी वर्मा ने लिखी है।